हाय। आपका मेरे चैनल में बहुत स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं कि आपके मोबाइल पर किसी की भी कॉल आए, आप अपने मोबाइल में वीडियो कैसे सेट कर सकते हैं। मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाता, शॉर्ट वीडियो बनाता हूँ। आप सब में पहले आप प्ले स्टोर खोलें। मैंने डाउनलोड कर रखा है ऐप। इस ऐप की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप ऐप को डाउनलोड कर लें। आए ऐप ओपन करते हैं। ऐप को ओपन करा, कोई भी वीडियो लें, गैलरी में से वीडियो ले सकते हैं। वो वीडियो सेलेक्ट करने की वीडियो सेट पे क्लिक करा, बैक आ जाए। ये सिलेक्ट हो गई है वीडियो। कोई सी वीडियो सिलेक्ट कर सकते हैं आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आपका बहुत धन्यवाद।